श्री श्री गुरु मंदिर का श्री हरि राधा को मंदिर की जय। राधा मंदिर हरि राधा को मंदिर की जय। राधा गोपीनाथ राधा मोहन जी की जय। राज महाराज की जय। राधा गोपीनाथ सुंदरम का सुदर्शन चक्र की जय। श्री श्री राधा कृष्ण गोपी गौरदत्म श्री मनमंडल की जय। श्री जगन्नाथ
ਕਿਰਪਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰਦਾਰੀ ਰਾਧਾ ਵਿਨੋਦ ਬਿਹਾਰੀ ਜੀ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਰਾਧਾ ਮੋਹਨ ਜੀ ਕੀ ਜੈ ਰਾਧਾ ਮੋਹਨ ਜੀ ਕੀ ਜੈ ਰਾਧਾ ਸ਼ਾਮਨੰਦਰ ਜੀ ਕੀ ਜੈ ਸਾਈ ਗੋਲ ਕੀ ਜੈ ਰਾਧਾ ਨਾਮ ਸੁਦਰਾਮ ਜੀ ਸੁੰਦਰ ਸਿੰਘ ਚੱਕਰ ਜੀ ਜੈ ਜੀ ਰਾਜ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਸ਼੍ਰੀਮਦ ਭਗਤੀ ਵੇਦਾਂਤ ਸ਼ਿਰਦਰ ਗੋਸ਼ਾਮੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰਦੇਵ ਜੀ ਕੀ ਜੈ ਲੀਲਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਦਸਤੋਰ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਵੇਦਾਂਤ ਸਿੰਘ ਨਾਰਾਇਣ ਗੋਸਵਾਮੀ ਪਰ ਗੁਰਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਲੀਲਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਦਸਤੋਰ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਵੇਦਾਂਤ ਸ੍ਰੀ ਮਨਨ ਗੋਸ਼ਾਮੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਲੀਲਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਦਸਤੋਰ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਵੇਦਾਂਤ ਸ੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਗੋਸਵਾਮੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਲੀਲਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਦਸਤੋਰ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਵੇਦਾਂਤ ਸ੍ਰੀ ਸ਼ਾਮੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਲੀਲਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਦਸਤੋਰ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਸ੍ਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਰੂਪ ਚਿਤਾਂਤੀ ਗੋਸਵਾਮੀ ਪਰ ਗੁਰਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਲੀਲਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਦਸਤੋਰ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਪ੍ਰਗਿਆਨ ਕੇਸ਼ਵ ਗੋਸਵਾਮੀ ਪਰ ਗੁਰਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਲੀਲਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਦਸਤੋਰ ਸੱਚੀ ਭਗਤੀ ਸਿਧਾਂਤ ਸਰਦੀ ਸਭ ਗੁਰੂ ਪਾਚੇ ਕੀ ਜੈ ਪਰਮਹੰਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਕਿਸ਼ੋਰਦਾਸ ਗੋਸਵਾਮੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਸਿਧਾਂਤ ਜੀ ਦੇ ਭਗਤੀ ਵਿਨੋਦ ਠਾਕੁਰ ਕੀ ਜੈ ਸ਼ਾਮ ਸ਼ਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਜਗਨਨਾਥ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਸਿੰਘ ਕੋਣੀ ਵੇਦਾਂਤ ਆਚਾਰਿਆ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰਦੇਵ ਵਿਦਿਆ ਭੂਸ਼ਣ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਵਿਸ਼ਨਾਥ ਚਕਰਵਰਤੀ ਠਾਕੁਰ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਨਿਵਾਸ ਸ਼ਾਮਨ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਵਿਸ਼ਨਾਥ ਕਬੀਰਾਜ ਗੋਸਵਾਮੀ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਰੂਪ ਸਨਾਤਨ ਵਰਤਨਾਥ ਸ੍ਰੀ ਜੀਵ ਗੋਪਾਲ ਵਰਦਾਸ ਸਨਾਤਨ ਸੰਗੋਸ ਸਨੀ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਰੂਪ ਦਾਮੋਦਰ ਰਾਏ ਨਾਮਦਾਰ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਗੋਸ ਵਾਸ਼ਵਨ ਕੀ ਜੈ ਨਾਮਾਚਾਰਿਆ ਸ੍ਰੀ ਹਰੀਦਾਸ ਠਾਕੁਰ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਕਹੋ ਸ੍ਰੀ ਕਿਸ਼ਨ ਚੇਤਨਮੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨਿਤਿਆਨੰਦ ਸ੍ਰੀ ਅਦਵੈਤ ਗਦਾਧਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਸ਼ਵਨ ਸ੍ਰੀ ਗੋਸ ਭਗਵਨ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਮਾਇਆਪੁਰ ਧਾਮ ਕੀ ਜੈ ਮਾਲਿਕ ਧਾਮ ਕੀ ਜੈ ਵਿਦਵਾਨ ਧਾਮ ਕੀ ਜੈ ਵਿਦਵਾਨ ਧਾਮ ਕੀ ਜੈ ਵਿਦਵਾਨ ਧਾਮ ਕੀ ਜੈ ਵਿਦਵਾਨ ਧਾਮ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਸ੍ਰੀ ਰਾਧਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਗੋ ਗੋਵੀ ਗੋਵਰਧਨ ਦਵਾਦਰ ਸਨਾਤਨ ਸ੍ਰੀ ਬਲੀ ਧਰ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਸ਼ਾਮ ਪੂਰ ਦਾਦਾ ਗੁਰੂ ਗੰਗਾ ਜਮਨਾ ਤੁਲਸੀ ਭਗਤੀ ਦੇਵੀ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਜਗਨਨਾਥ ਬਲਦੇਵ ਸੁਮਰਾ ਸੁਦਰਸ਼ਨ ਚੰਗੀ ਜੋ ਕੀ ਜੈ ਜਗਨਨਾਥ ਸ੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਭਗਵਾਨ ਕੀ ਜੈ ਪਰ ਪ੍ਰਭਾ ਸ੍ਰੀ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਸਾਰੇ ਧਾਮ ਕੀ ਜੈ ਸਾਰੇ ਸੰਤ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਚਾਰੋ ਆਚਾਰਿਆ ਕੀ ਜੈ ਅਗੇ ਮੰਡਰਾ ਸ੍ਰੀ ਚੇਤਨ ਚਮਨ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਕੁਬੀਰ ਵੇਦਾਂਤ ਸਮਿਤੀ ਕੀ ਜੈ ਜਗਵਾਨ ਗੋਦੇ ਵਰਗੇ ਮੇਨੇ ਸਾਗਾ ਸੰਗ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਨਾਮ ਸੰਕੀਰਤਨ ਕੀ ਜੈ ਮਹਾਮੰਤ ਕੀ ਜੈ ਸ੍ਰੀਮਦ ਭਾਗਵਤ ਮਹਾਪੁਰਾਣ ਕੀ ਜੈ ਲੋਕ ਮਾਤਾ ਕੀ ਜੈ ਸੰਤ ਕੀ ਜੈ ਸੱਚੇ ਆਰਤੀ ਕੀ ਜੈ ਸੰਤ ਕਾਲੀ ਭਕਤਰਨ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਓ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਦ ਇਕਸ਼ਵਾਰ ਸਿੰਘ ਭਗਤੀ ਵੇਦਾਂ ਸ੍ਰੀ ਧਰ ਗੋਸਵਾਮੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰਦੇਵ ਜੀ ਕੀ ਜੈ ਸੁਭਾਨ ਕੋਲ ਭਗਤ ਵ੍ਰੰਦ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਕੋਰ ਪ੍ਰਮਾਨੰਦ अज्ञानजनेन्द्रस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः पांशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः आजानुलम्बितभुजौ कनकावजातो संकीर्तने कपितरो कमलायताक्षो विश्वंवरो द्विजवरो युगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो बर्हापीडं नटवरवपु कर्णयो कर्णिकारं विक्रदवासकनककपिशयं वैजयन्तीं च मालां रन्ध्रान् वेणुरधरसुधय पूरयाञ्चुगोपवृन्दे वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्राविशन्कीर्तिकीर्ति भजामि राधामरवेन्दनेत्रं स्मरामि राधामधुरस्मितास्यां वदामि राधां करुणापराद्रं ततो ममन्यास्ति गतेन कापि भक्त्या दीनापराधलक्ष्मे क्षिप्तस्य कामादितरङ्गमध्ये कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं विराचलनिवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्रसुभद्राभ्यां जगन्नाथाय ते नमः श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे श्री वृंदा देवी की जय जय श्री कृष्ण प्रिय प्रिया जय श्री कृष्ण
कृष्ण भक्ति प्ले देवी सत्य उसमें घुसानी सेवा में कैसे उसको कृष्ण के लिए कैसे मैं माखन प्रस्तुत करूं।
अगर वो सारे के सारे दूध उफान के आग में चला गया तो। तो इसी सोच यही सोच के यशोदा माँ क्या करते हैं कि कृष्ण को बोलते हैं कि लाला तुम थोड़ा बाद में स्तनपान कर लेना। और कृष्ण बोलते हैं कि अभी तक तो मेरा आधा पेट भरा ही नहीं और आप बोल रहे हो कि बाद में स्तनपान करूंगा, ठीक है चलो। तो फिर कृष्ण छोड़ने वाले नहीं है। अब इतने में यशोदा माँ जोर जबरदस्ती करके कृष्ण को उठा के अपने गोदी से नीचे बिठा दिया और वहां पे दूध उतारने के लिए गए। तो यहाँ पे गुरुदेव, यहाँ पे प्रश्न होता है कि कृष्ण को यहाँ तो साक्षात यशोदा माँ सेवा कर रहे हैं, साक्षात ठाकुर जी का सेवा कर रहे हैं, फिर भी कृष्ण से ज्यादा इम्पोर्टेंट क्या दूध है? तो यहाँ बता रहे हैं कि दूध कृष्ण से भी ज्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये तदीय वस्तु है, ये कृष्ण का सेवा करने का जो वस्तु है, ये जो दूध है जिससे माखन निकलेगा उससे कृष्ण का सेवा होगा। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि किस प्रकार के कृष्ण से भी ज्यादा इम्पोर्टेंट क्या है ना, वो दूध है। इसीलिए यशोदा माता क्या करते हैं, हर कृष्ण को स्तनपान करा रहे थे और साक्षात रूप में उनको नीचे बिठा के दूध को मतलब बचाने के लिए, दूध को उफनने से निकालने के लिए चले गए। फिर यहाँ पे बोल रहे हैं कि किस प्रकार से कि हमको जितने भी वस्तु है, यहाँ पे शिक्षा दे रहे हैं, ये शिक्षा दे रहे हैं कि कृष्ण का प्रत्येक वस्तु को उनको क्या करना है, तदीय वस्तु जो है भगवान के जो प्रत्येक वस्तु जो सेवा के उपकरण वस्तु है उनको हमको पहले वृद्धि करना चाहिए। गुरुदेव यहाँ पे कल उदाहरण देते हुए बोले थे किस प्रकार अगर हम हरिनाम कर रहे हैं, नाम लोगों का सेवा कर रहे हैं, यद्यपि नाम लोगों का सेवा हम साक्षात रूप में कर रहे हैं फिर भी हमको क्या करना चाहिए, अगर पास में किसी ठाकुर जी के किसी तदीय वस्तु है सेवा का जो वस्तु उसका अगर कुछ क्षति पहुंच रहा है तो हमको तुरंत उसको जाके उसको रक्षा करना चाहिए क्योंकि हमको उसमें ज्यादा प्रीति रखना चाहिए। फिर यहाँ पे गुरुदेव बोल रहे थे कि कृष्ण, यहाँ पे गुरुदेव बोल रहे थे कि किस प्रकार कृष्ण को, फिर कृष्ण ने क्या किया, कृष्ण ने एक देखते हैं कि मैया तो दूध को रक्षा कर मतलब दूध को निकालने के लिए चले गए। अब कृष्ण को बड़े गुस्सा आया और कृष्ण ने मटकी को जोर जोर से फोड़ दिया। पहले तो हिलाया, वहां पे कल श्रवण कर रहे थे, बहुत सुंदर लोगों में बता रहे थे कि पहले किस प्रकार के पूतना को वध करने वाले कृष्ण 6 दिन में, लेकिन यहाँ पे इतने साल बड़े हो गए लेकिन वो छोटे से मटकी को भी हिला नहीं पा रहे। और यहाँ पे गुरुदेव बता रहे थे किस प्रकार यशोदा माँ ने कृष्ण को जोर जबरदस्ती वहां पे रख दिया, उनके अंदर पूरा का पूरा वात्सल्य भाव है। तो कृष्ण यहाँ एक पत्थर लेते हैं और मटकी को फोड़ देते हैं। अब यहाँ पे बता रहे हैं कि कृष्ण ने अब मटकी को फोड़ दिया और बोल रहे हैं कि मैंने मटकी फोड़ दिया, जैसे पूरा आनंदित हो जाते हैं बच्चे लोग कुछ करके, कुछ अद्भुत करके कृष्ण भी ऐसे आनंदित हो रहे हैं यहाँ पे। फिर ये सब जब आगे देखते हैं यशोदा माँ की, उनको बड़े एक तो गुस्सा भी आया और एक आनंद आया। आनंद क्यों आया कि बच्चे का जो मधुर लीला है, इतने छोटा कृष्ण अब ये मटकी फोड़ रहे। अब दूसरे में इनको गुस्सा इसलिए आया कि अभी से अगर ये इतना नटखट होगा तो बड़े होके क्या होगा, तो अभी से उसको शासन करना पड़ेगा। तो चोर, गुरुदेव बता रहे थे कि चोर हमेशा कुछ ना कुछ सबूत छुपा के चले जाते हैं। अब कृष्णा जहाँ पे जिस रूम पे गए थे, अन्य एक रूम पे गए थे जहाँ पे कृष्णा क्या कर रहे हैं ना, उनके जो चरण का जो छाप था मतलब जो छाछ को मटकी भांग मतलब तोड़ दिए थे, तो उसमें उनका चरण का छाप भी उसी रूम के तरफ गए थे। तो यशोदा माँ देखने चले गए तो उसी रूम में कृष्ण क्या कर रहे हैं, एक उदू फल के ऊपर खड़े होके बड़े सुंदर माखन मिश्री निकाल के कौ के और बंदरों को खिला रहे हैं। अब यहाँ पे गुरुदेव बोल रहे हैं कि कौवा कौन है, कि ये काकभूषणी का वंशज है। काकभूषणी हर समय नीलाचल पर्वत नीलगिरी पर्वत पर बैठ के भगवान राम जी का महिमा सुनाया करते हैं। और ये बंदर कौन है, बोले ये हनुमान जी का वंशज है। यहाँ पे सोच रहे हैं कि त्रेता युग में बंदर लोग पता नहीं बहुत सारे रूप में ठाकुर जी का सेवा किया और ठाकुर जी ने उनको लिए कुछ कर नहीं पाए, ये बस जंगल से फल मूल संग्रह करके खा लेते थे। तो यहाँ पे कृष्ण सोच रहे थे उस युग में तो मैंने कुछ नहीं कर पाया, चलो इस युग में मैं क्या करूँ, मैंने अपने दो हाथ से ही इनको मक्खन मिश्री दे दू, कुछ खाने के लिए दे दू। तो ये सब चीज देख रहे हैं यशोदा मैया। तो यहाँ पे प्रश्न होता है, क्या कृष्ण को नहीं पता कृष्ण सर्वज्ञानी सर्वअंतर्यामी है, सब कुछ जानते हैं भगवान है, परंतु भगवान है, उनको क्या नहीं पता कि ये छाप में अगर छोड़ के चला जाऊंगा तो मैया को पता चल जाएगा। तो यहाँ पे कृष्ण वो छाप क्यों छोड़ा, कि बोल रहे हैं कि तेषां सत्यजगदानं भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धि जगते तेन माम उपयान्ति। कृष्ण स्वयं बोलते हैं कि
से ही जन आए थे जारे देव जन आए थे यहाँ पे बोल रहे हैं कि ठाकुर जी जिसको कृपा करते हैं वही ठाकुर जी को विशेष रूप में जानते हैं। यहाँ फिर गुरुदेव बोल रहे थे कि नया महात्मा प्रवचन है न लभ्य न मेधया न बहु न सुदेन, बहुत सारा प्रवचन के द्वारा बहुत सारा बुद्धि के द्वारा बहुत सारा ज्ञान के द्वारा बहुत सारा टेक्नोलॉजी के द्वारा ठाकुर जी को नहीं जान सकता। ठाकुर जी जिसको ऊपर कृपा करते हैं बस वही ही जानते हैं। इसीलिए यहाँ पे ठाकुर जी ने ही छाप छोड़ के चले गए, क्योंकि जसोदा माँ को जाना बताने के लिए इशारा देने के लिए कि मैया आप ढूंढना मत कि सीधा ही छाप देख के चले आना, मैं तो उसी घर में लीला कर रहा हूँ। तो इससे आगे गुरुदेव के एक मिनट कीर्तन कर देते भला हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे गौरचंद्राय राधिकायस्तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। बृंदाय तुलसीदेव्यै प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रतिदेवे सत्यवतये नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम
राम राम। बोलो हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। और ब्रह्मानंद हरे। सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्मा नितलीला प्रविष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री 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 माधभक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्मा नितलीला प्रविष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री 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 माधभक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के चरणों सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित समस्त वैष्णव वैष्णवियों को यथाजोग्य प्रणाम करता हूँ। हरे कृष्णा। गतकाल हम लोग श्रवण कर रहे थे कैसे जैसे कृष्णा जब मटकी फोड़ करके गए, जब मैया थोड़ी देर बाद में आ करके देखती हैं ये मटकी थोड़ी फूटी हुई, इतने मैया तो मन मन में थोड़ी मीठी मीठी मुस्कुराई। देखो कैसे बच्चा ने कैसे बदमाशी किया, कैसे मटकी को फोड़ दी। और गतकल्य श्रवण कर रहे थे, चोर जब चोरी करता है वो कुछ ना कुछ चिन्ह छोड़ करके जाता है, जिसको CID पकड़ लेता है। लेकिन वो चिन्ह क्या छोड़ कर गया था, कृष्ण का जो चरण का छाप पड़ी हुई थी, मैया उसको देख करके पहचान गई कृष्ण इधर से ही गए। और जाकर क्या किया, फिर दूसरे घर में उखल के ऊपर खड़े होकर के मक्खन को उतार उतार कर बंदर और कौओं को खिला रहे थे। और मैया धीरे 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 चलते चलते, कृष्ण का मन भी बड़ा चंचल है, क्यों ये सोच रहे, एक तो मटकी मैंने फोड़ करके आई, फिर यहाँ पर मक्खन कौए और बंदर को मैं खिला रहा हूँ, फिर मैया पकड़ नहीं ले, इसलिए कृष्ण का मन चंचल है। इधर देखते इधर देखते इधर देखते मैया तो नहीं आ गई। और बंदर कौओं को जब खिला रहे थे, इतने में मैया जैसे बिल्ली बिल्ली सूखे पत्ते के ऊपर भी चलेगा ना, उसका पैर की आवाज़ नहीं होता है, ऐसे कृष्ण चलता है। ऐसे मैया चल रही थी, धीरे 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 हाथ में एक एक लठिया उठा ली और धीरे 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 आ रही थी। जब आ रही थी इतने में जो बंदर कौवे बड़ा चालाक है, आप देखना जितने पक्षियों में सबसे ज़्यादा चालाक कौन है, कौवा है, बड़ा धूर्त है। आप देखना कहीं आप कौवा जो बैठा हुआ है ना, एक तरफ ऐसे से मुँह करता हो, चार तरफ आप बंदर में देखना जितने सारे जानवर में अगर सबसे ज़्यादा चालाक है बंदर। आप कभी भी बंदर को देखना नहीं एक तरफ मुंह करके बैठा होगा, उसका दिमाग भी ऐसे ऐसे हर समय ना कोई आ नहीं जाए पीछे से, वो बड़ा चंचल है। इसलिए मैया जब एकदम धीरे धीरे पैर को दबा करके आ रही थी, इतने में एक एक कौवा क्या करी, धीरे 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 पीछे पीछे धड़क मारे, मैया के हाथ में लठिया देख लिया, मैया डंडा लेकर के आ रही, एक एक कौवा उड़ने लग गए। और जो बंदर थे ना, वो बंदर भी धीरे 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 एक एक खिसकना शुरू किया। कृष्ण सोचा ये बंदर कौवे खिसक क्यों रहे, हो ना हो मैया तो नहीं आ गई, ये क्यों एक एक खिसक रहे हैं सचमुच से। इतने में कृष्ण और पीछे जब मोड़ करके देखा, सचमुच से मैया अभी अभी पकड़ने वाली हैं। इतने में जो पक्का चोर होता है ना, चोर भी दो तरह के, एक कच्चा चोर एक पक्का चोर है। इस कृष्ण तो कच्चा चोर है, नहीं तो पक्के चोर है। जो पक्का चोर होता है वो क्या करता है, जब चोरी करता अगर गृह स्वामी जग जाए, वो किधर जाएगा पहले वो प्लानिंग पहले बना कर रखता है, अगर इधर आएगा बस इधर मैं भाग जाऊंगा है। और जो कच्चा चोर होता है उसको ध्यान नहीं देता, लेकिन कृष्ण तो पक्के चोर है, उन्होंने पहले से क्या किया था, अगर मैया इधर से आएगी फिर तो मैं इधर है पहले से ही मेन रोड का दरवाजा को कृष्ण खोल कर रखे थे, मैं इधर से ही मैं भाग जाऊंगा। इतने में मैया को पीछे जब देखा, मैया भी पकड़ने वाली, हे कृष्ण एकदम लगाया छलांग, छलांग लगा करके मेन रोड में निकल गए। बोले मेन रोड में क्यों निकल गए, बोले जानते हैं मैया घर की बहू, पहले माताएं घर से बाहर नहीं निकलती थी, ये तो घर से बाहर नहीं निकलेगा। लेकिन उसी दिन बाई चांस था वो दीपावली, दीपावली में जितने पुरुष लोग थे वो सब के सब दीपावली मनाने के लिए सबके सब चले गए थे, कोई वहाँ थे ही नहीं। कृष्णा सोच रहे थे मैया तो बाहर नहीं आएगी, क्यों मैया घर की बहू, लेकिन वो था दीपावली, पुरुषों कोई थे ही नहीं। मैया बोले कहाँ जाओगे, तू सोच रहे हो घर की
बहु माँ घर से बाहर नहीं निकलेगी, क्योंकि पुरुषों का शर्म है ना, पुरुष से शर्म है, लेकिन कोई पुरुष है ही नहीं आज, सब पुरुष तो गए दीपावली मनाने के लिए। आज तेरे को मैं छोड़ने वाले नहीं। इतने में मैया तो कृष्ण को पकड़ने के लिए भागी। जब भागी इतने में कृष्ण तो छोटे बच्चे भागते जा रहे हैं, लेकिन मैया देखने में बड़ी सुंदरी है, बड़ी सुंदरी मैया, और थोड़ी सी मैया मोटी थी। जब थोड़ी सी मैया भागी इतने में मैया हाँपने लग गई है, श्वास हाँपने लग गई। जब हाँपने लग गई इतने में मैया की चोटी में सुंदर मालती का फूल से अपना चोटी को श्रृंगार करके रखी थी, और एक एक चोटी से फूल गिरते गिरते जा रहा था। मान आज ये फूल भी कह रहा है, बोले मैया तो ये मत समझो तू अकेले हो, तेरे साथ हम भी है, आज सबके सब मिल करके कृष्ण को पकड़ेंगे, छोड़ना नहीं, चलो हम तुम्हारे साथ में भी है, हैं। इतने में जब थोड़ी दूर गए मैया हाँपने लग गई। मैया कह रहे थे लाला खड़ा होता कि नहीं, देख मेरे हाथ में लठिया है, देख रहे हो लठिया मेरे हाथ में, अभी फेंक करके मारो तेरे ऊपर में, खड़े हो जा। इतने में कृष्ण तो वहीं पर, कृष्ण भी सोच रहे हैं मैया को कहाँ तक भगाऊंगा, मैया भी हाँपने लग गई है। इतने में कृष्ण वहीं पर खड़े हो गए, ऐसे हाथ करके खड़े हो गए। कृष्ण कहते हैं मैया मैं तो खड़े हो जाऊंगा, लेकिन पहले लठिया फेंक ले फिर मैं खड़े हो जाऊंगा। मैया बोली तेरे को थोड़ी मारूंगी, तेरे को पूजूंगी, अभी तो रुक जा, क्योंकि मैया बच्चों को पूजा करती है ना, हाँ, इसलिए तेरे को थोड़ी मारूंगी, तेरे को मैं पूजूंगी, अभी तो रुक जा है। इतने में तब यहाँ पर श्री हमारे श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर और सत्यव्रत मुनि कहते ना, नमामीश्वरम सच्चिदानंद रूपम लसत कुंडलम गोकुले भ्राजमानम जसोदा भियलुखलाब्ध बनाम परामृष्ण मत्त तत द्रुत गोप्या। इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं इतने में मैया जाकर के कृष्ण को पकड़ लेती है। जब पकड़ लेती है कैसे पकड़ती है, तत्त द्रुत गोप्या, मतलब कृष्ण जितने तेजी से भाग रहे थे मैया उससे ज्यादा तेजी से भाग करके उन्होंने कृष्ण को पकड़, मतलब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है भगवान को थोड़ी कोई प्राप्त कर सकते, भगवान को कोई है काल जवन भी, कृष्ण को पीछे भागते भागते कृष्ण जब गए काल जवन जिसको भाग करके जिनको पकड़ नहीं पाए। अब तो बड़े बड़े बायो रथा भी मनसा मन पुंगवानाम, जिनको बड़े बड़े जोगी ऋषि ज्ञानी ब्रह्म ज्ञानी वो क्या करते हैं, अपना प्राण वायु को रोक करके ब्रह्म समाधि को लगा करके जिनको चरणों को अपना हृदय में स्मरण करना चाहते हैं, तब भी भगवान के चरण को अपना हृदय में स्मरण नहीं कर पाते, स्मरण नहीं कर पाते, ऐसे भगवान की गति है। लेकिन आज मैया क्या की, जितने कृष्ण तेज से भाग रहे थे उससे ज्यादा तेज भाग करके पकड़ लिए। मतलब क्या है, बोले कृष्ण यहाँ पर माँ की भावना क्या है, माँ की भावना है तो मेरे कोख से जन्म लिया ना, मेरे से ज्यादा बुद्धिमान थोड़ी हो सकते हो है, मेरे कोख से तुमने जन्म लिया, माँ की भावना क्या, ये मेरे बेटा है हाँ, मैं नहीं पकड़ पाऊंगा, तेरे को पकड़ कर ही रहूंगा, जिसे तू मेरे बेटा है, इसलिए ये भगवान को तो भाग करके नहीं पकड़ सकते हो, लेकिन ये भक्ति को द्वारा भगवान को तुम पकड़ सकते हो। इसलिए माँ कृष्ण को जो पकड़ी, कहते हैं उनकी भक्ति को द्वारा ही माँ ने कृष्ण को जा करके पकड़ ली। जब पकड़ ली इतने में क्या हुआ, बोले रुदंतम मोह नेत्र जुग्मम मृजंतम कराम भोज जुग्मेन सातम के नेत्र। उसी समय में कृष्ण मूर श्वास कंप त्रिकांक कंठ स्थित ग्रैव दामोदर भक्ति वदम। तो सत्यव्रत मुनि यहाँ पर कहते रुदंतम मोह नेत्र जुग्मम मृजंतम, कृष्ण शिशक शिशक करके, देखना बच्चे जब शिशक शिशक करके ऐसे रोते हैं ना, कृष्ण ऐसे शिशक शिशक कर रो रहे थे, और मैया आंखों में मोटी मोटी काजल लगा दी थी, और कृष्ण क्या कर रहे, दोनों हाथों से काजल को ऐसे मल रहे थे, मलते समय काजल मिश्रित तो जो अश्रु उनकी दोनों आंखों से ये काजल मिश्रित तो अश्रु प्रवाह हो रहा था है, प्रवाह हो रहा था काजल मिश्रित तो अश्रु प्रवाह होते समय, उसी समय में मई कृष्ण है जैसे गंगा जमुना की धार बह रही है, गंगा जमुना की धार बह रही है, इसलिए कृष्ण मोह नेत्र कराम भोज जुग मेन सातंक नेत्र। इतने में क्या, कृष्ण सातंक मतलब
बड़े डरे हुए, मैया मेरे को मारो मत, मैया मेरे को मारो मत, मैया मार। जैसे मैया एक हाथ से पकड़ कर रखी कृष्ण को, एक हाथ से हैं, जैसे बाम हाथ से डान हाथ को पकड़ कर रखी, हाथ में छड़ी है, लगे तेरे को मारो। इधर करने के लिए इधर क्या करते, कृष्ण उधर घूम जाते हैं, फिर इधर मारने के लिए जाए तो कृष्ण उधर से घूम जाते हैं। बोले मैया तू लठिया फेंक दे, मैया लठिया तू फेंक दे, मेरे को डर लगता है। बोले अगर तेरे को इतना डर है फिर तुमने ये मक्खन चोरी क्यों की है, ये मटकी फेर तुमने क्यों फोड़ी मटकी। बोले मैया और मटकी नहीं फोड़ूंगा मेरे है, और मटकी नहीं फोड़ूंगा, मेरे को माफ कर दे, तू डंडा फेंक दे मैया, और नहीं हाँ मटकी फोड़ूंगा, मेरी गलती हो गई, फेंक दे मैया फेंक दे। इतने में यहाँ पर क्या मैया सचमु, यहाँ पर टीकाकार कह रहे हैं क्या सचमुच से मैया कृष्ण को मारना चाह रही, तो नहीं मारना नहीं चाह रही थी, उसको डराना चाह रही थी। जैसे बच्चा भविष्य में ऐसे गलत काम कृष्ण नहीं करे, उनको डरा रही थी। जब डरा रही थी इतने में मैया ने पूछा, बोले साची साची बता है ये मटकी फोड़ी किसने। कृष्ण बोले मैया साची साची बताओ ना, झूठ बताओ। बोले झूठ क्यों बोलोगे, साची साची बता दे मटकी फोड़ी किसने। बोले मैया जब वो दूध उतल रहा था, जब तुम दूध को रक्षा करने जा रही थी, पैर में इतने मोटी मोटी कौड़ूले पहन रखी थी, जब तेजी से जा रही थी कौड़ूले लग करके मटकी फूट गए हैं, ये मटकी फूट गए। मैया बोले कितना दुष्ट, देखो खुद मटकी फोड़ दी, कहते मेरे पैर की कौड़ूले लग करके मटकी फूट गई, कितना दुष्ट है हैं। बोले बताओ ये बंदर को किसने मक्खन खिलाया। बोले जिसने बनाया मैया उसने खिलाया, जिसने बनाया उसने खिलाया। बोले देखो कैसे बात करता है, हैं जिसने बनाया जिसने खिलाया। बोले तुम तो बंदर का तो बंधु हो, लेकिन तू चोर हो, तू चोर हो। लेकिन कृष्णा बचपन में सुन रखा था क्या, उनकी एक मामा है जिसका नाम था चोर गोप। इतने में कृष्ण कहे तो बोले मैया मैं चोर हूँ, मेरा पिता साहूकार श्री नंद बाबा राजा का बेटा मैं हूँ, मेरे घर में कोई चोर नहीं होगा, तेरे घर में कोई चोर गोप होगा। बोले इसको कैसे पता चला हमारे घर में कोई चोर गोप। बोले मेरे घर में चोर गोप। बोले तेरे घर में चोर गोप, हम तो नंद राजा का मैं बेटा हूँ। बोले तू बंदर का तो दोस्त हो गया है, तू बंदर का दोस्त, बंदर कौओं को साथ में दिन भर रहता है, उसको मक्खन खिला रहा था, तू बंदर का दोस्त हूँ। कृष्ण बोले अगर मैं बंदर का दोस्त हूँ फिर छोड़ दे, मैं बंदर के साथ में जंगल में रहूंगा, तेरे घर में नहीं रहूंगा, तू मेरे को मारती हो, मैं जंगल में चला जाऊंगा और तू अपना घर में रहो, मैं जा रहा हूँ जंगल में। आप देखना बच्चों को जब क्रोध आता है ना बचपन में, जब उनका दिमाग में जो आता है सो कर लेते हैं, जब गुस्सा में रहते हैं। इतने में मैया तो डर गई इतने कष्ट से, और बुढ़ापा में एक बेटा हमको मिला, अगर सचमुच से ये जंगल में अगर चला जाएगा फिर मेरा क्या होगा। इतने मैया सोच रही है बच्चों का क्रोध कैसे, अभी थोड़ा गुस्सा आ जाएगी, थोड़ी देर बाद में देखना फिर शांत हो जाता है, एकदम नॉर्मल जैसे तैसे हो जाता है। इसलिए मैया सोच रही है इसको मैं थोड़ी समय के लिए अगर मैं बांध करके रख लूंगी फिर बच्चा शांत हो जाएगा। बोले तू खल और ये उद्दू खल, जिसको फिर खड़े होकर कृष्ण मक्खन, उसको उद्दू खल, तू खल और ये उद्दू खल, और तुम दोनों मिल करके मक्खन चुराया, अगले तुम दोनों को मैं बांधूंगी। इतने में अपना जो चोटी में रेशम का रस्सी में जो चोटी बांध कर रखी थी, इतने में उन्होंने चोटी को निकाल करके बोले तुम दोनों को मैं बांधूंगी। जब कृष्ण दोनों को बांधने के लिए कृष्ण गए, जाते ही उसमें कहते दो अंगुल कम पड़ेगा, जब दो अंगुल कम पड़े बोले गोपी अब खड़ी थी, बोले और एक रस्सी ला, और एक रस्सी लाए, फिर गांठ लगाए, फिर जब बांधने के लिए गई फिर दो अंगुल कमी है, फिर और एक रस्सी ले आ। गोपियां वहां पर कह रही बोले मैया तेरे लाला की ललाट में विधाता ने बंधन नहीं लिखा, तो उसको बांधो कैसे। बोले क्या ये मेरे कोख से जन्म लिया, मैं नहीं बांध सकता, रस्सी ले आ अभी मैं दिखाती, फिर रस्सी ले आए, फिर गांठ लगाए, फिर जब बांधने के लिए जाए फिर उनको वही दो अंग। मैया देख रही है ये क्या हो रहा है, ये कमी किसी तरह से पूरी नहीं हो रही, जितना बार बांधने जाए दो अंगुल कमी कमी पड़ते जा रहे। वहां पर कहते कृष्ण कल कमर में करधनी है, जैसे घुंघरू बच्चों को बांधते ना घुंघरू बाघ नख बांधते हैं, इसलिए वही बंधा हुआ, देख रहे कमर उतना ही है,
कमर में करधन भी वही है, मैया की गोद में उतना ही, लेकिन जब जब बांधने के लिए जाती हैं, लेकिन किसी तरह से वो बांधने में नहीं आती। इसलिए यहाँ पर कहते हैं न चांतर बहिर्जस्य न पूर्वम नापि च परम। कहते कृष्ण कौन है, बोले ज अंतर बहिर्जस्य न पूर्वम न चापि परम, जिसका अंदर भी नहीं जिसका बाहर भी नहीं। सुना ना विराट रूप कैसे दिखाया, अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड जिनके अंदर में, इसलिए जिसका बाहर भी नहीं कुछ, जिसकी अंदर में भी नहीं, जिसका पूर्व भी कोई नहीं था, जिसका पर में भी कोई नहीं, इसलिए किस चीज को हम बांध सकते हैं जो लिमिटेड हो, है जो लिमिटेड, जो लिमिटेड चीज को तो बांध सकते हैं ना, लेकिन कृष्ण तो अनलिमिटेड है, जिसका बाहर नहीं भीतर नहीं विश्व ब्रह्मांड में, फिर मैया उसको कैसे बांध सकती है। इसलिए जो सर्वव्यापक है माया शक्ति को कार्य जगत में स्वरूप, इसलिए अभी किसी तरह से कृष्ण को तो बांध नहीं पा रहे। जब बांध नहीं पा रही हैं तब यहां कह रहे हैं, फिर इतने में मैया जब एकदम परेशान हो गई, शरीर से पसीना पसीना निकल रही है और चोटी के फूल भी धीरे धीरे गिरते जा रहे हैं, मैया एकदम परेशान हो गई, जब किसी तरह से नहीं बांध पा रही थी, गोपियां खड़ी होकर के बोले तो मैया इसको तुम, इसकी ललाट में बंधन है नहीं। इतने में उसने ठाकुर जी के चरण में, उनका जो गृह देवता जो नारायण था, उनके चरण में उन्होंने शरणागत हो गए, बोले हे प्रभु ये मेरे कोख से जन्म लिया, सवेरे से शाम तक तो हो गया, इसको मैं बांध नहीं पा रही हूँ, और गोपियां यहाँ खड़ी होकर मेरे खिली उड़ा रही है, ठाकुर जी मेरे लाज गतु बच्चा। जब उन्हें ठाकुर जी के चरण में शरणागत हो गई ना, वो शरणागत होते ही कहते माता परिश्रम दृष्ट्वा कृपय आसीत स्वबंधने, कहते माँ की परिश्रम को देख करके कृपा करके उन्होंने बंधन को स्वीकार किया, मैया ने बांध नहीं दी, उन्होंने कृपा करके बंधन को स्वीकार किया है, कृष्ण को बांध नहीं सकी। तो इसी विषय के ऊपर में कहते श्रील विश्वनाथ गर्व ठाकुर बहुत बहुत अच्छी अच्छी उन्होंने बात करते हैं, ये दो उंगल काम क्यों पड़ा, इसका क्या रहस्य है, ये बंधन का क्या रहस्य है, मैया बांधी तो बांधी कैसे, इसलिए इसको ऊपर में बहुत अच्छी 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 बात श्री विश्वनाथ चक्र ठाकुर कहते हैं। हम लोग इसको कल सुनेंगे, आज प्रोग्राम ना, अभी हम लोग दोपहर में भी कहीं गए थे, यहाँ से 10 किलोमीटर दूर कर हम गए थे, वहाँ पर प्रोग्राम करके, अभी प्रोग्राम करके थोड़ी देर पहले आए, और अभी हम लोग जा रहे हैं कहीं एक प्रोग्राम करने के लिए, और जो कल हम लोग इसको आगे कथा हम आगे सुनेंगे, ठीक है।